राजकुमारी बिल्ली को महल के तहखाने में एक जादुई उड़ने वाला कालीन मिला। अब वो जंगल के दूर दराज इलाकों में जाकर सबकी मदद करने लगी। एक दिन उसने एक घायल बंदर को देखा और उसे कालीन पर बैठाकर डॉक्टर के पास ले गई। सब उसकी दयालुता की तारीफ करने लगे। लेकिन एक ईर्ष्यालु बिलौटा चुपके से कालीन उड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन वह गिर जाता है, क्योंकि कालीन सिर्फ सच्चे और नेक दिल वालों की ही मदद करता है। सीख: सच्चा जादू सिर्फ उन्हीं के साथ चलता है जिनका दिल दूसरों की मदद करने वाला होता है।